अस्सलाम वालेकुम warahmatullahi wabarakatuh। उम्मीद करता हूँ जी आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज मैं दूसरी वीडियो में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो भी पसंद आएगी। तो आपकी खिदमत में लाया टेक्नो कैमन 12 जो कि पीटीए से भी तस्दीकशुदा, कैमरे से भी पास, हर चीज़ से पास। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। आइए वीडियो का आगाज़ करते हैं। चेक करें पहले आप इसकी स्क्रीन वगैरह, ठीक है। स्क्रीन से भी ये फ़ोन काफ़ी यानी कि बेहतर है, ठीक है। तो बाकी आपको इसकी साइड वगैरह दिखाएं, इसका यानी कि जैक वगैरह दिखाएं। एंड्रॉयड जैक है इसका। उसके बाद आपको इसके यानी कि स्पीकर वगैरह का भी ऑप्शन दिया गया है। इसमें आपको हैंड फ्री का भी ऑप्शन दिया गया है। साइड भी आप इसकी चेक कर सकते हैं। वॉल्यूम का भी ऑप्शन दिया गया है इसका। पावर बटन का ऑप्शन दिया गया है। वॉल्यूम डाउन का, अप का आपको इसका ऑप्शन दिया गया है। साथ ही साथ आपको इसका बड़ी बात आपको इसकी बताएं कि इसमें आपको कॉल का यानी कि स्पीकर भी दिया गया है ऊपर वाले। ये आप चेक कर सकते हैं इसकी डिस्प्ले वगैरह भी, कैमरा भी आप इसका चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो आइए इसका यानी कि आपको एक और बेहतरीन यानी कि चेक कराते हैं। तो भाई मैं आगे सिस्टम पर आपको दिखाता हूँ। इसकी 4 GB यानी कि इसकी आपको रैम दी गई है, 64 GB आपको इसकी मेमोरी दी गई है। उसके बाद आपको बताऊं कि पिक्सल का आपको इसको फ्रंट कैमरा दिया गया है। भाई 8 मेगापिक्सल का कैमरा आपको इतना ज़बरदस्त यानी कि कंपनी वालों ने लॉन्च किया है, ठीक है। तो आपके लिए यानी कि बजट के लिहाज से 12-13 हज़ार के बजट में आपको यानी कि काफ़ी यानी कि अच्छा यानी कि इसका रिस्पॉन्स भी मिलेगा। उसके बाद आपको बताऊं कि 16 मेगापिक्सल इसका आपको कैमरा दिया गया है, +2+5 मेगापिक्सल यानी कि आपको एक्स्ट्रा भी दी गई है। उसके बाद आपको बताएं कि यानी कि इसकी CPU चिप वगैरह बाकी जितना भी है आपको फंक्शन वगैरह काफ़ी अच्छे दिए गए हैं, जैसा कि कंपनी ने बनाने में यानी कि और बाकी फ़ोन की कैपेसिटी वगैरह देख के तो कंपनी ने इसकी यानी कि CPU वगैरह भी काफ़ी यानी कि अच्छा लगाया है। उसके बाद आपको बताऊं कि 4000 mAh की बैटरी, वो मुझे काफ़ी कम लग रही है। अभी आपको पता नहीं ठीक लगी है कि नहीं लगी। मुझे काफ़ी इसकी यानी कि जो सी बुरी यानी कि थोड़ी सी लगी है, वो 4000 mAh की बैटरी है, ठीक है। उसके बाद आपको बताएं कि स्क्रीन वगैरह, सेंसर वगैरह का भी यानी कि काफ़ी अच्छे अच्छे इन्होंने ऑप्शन दिए हुए हैं इधर। तो अभी मैं आपको बताऊं कि एंड्रॉयड पी के नाम से इन्होंने यानी कि इसका किया हुआ है कि C3 यानी कि इसका मॉडल वगैरह भी। बाकी आपको यानी कि देख सकते हैं इस फ़ोन की यानी कि काफ़ी लुक वगैरह भी काफ़ी अच्छी है। बाकी आपको इसकी साइड वगैरह भी दिखा दूँ, कैमरे वगैरह भी दिखा दूँ। तो फिंगरप्रिंट भी आपको इसका दिया गया हुआ है, ठीक है। साइड बटन वगैरह भी हर चीज़ से ओके है, ठीक है। तो टेक्नो कैमन 12 यानी कि काफ़ी अच्छा फ़ोन था, ठीक है। जैसे टेक्नो कैमन टेक्नो स्पार्क 4 जैसे था, वैसे भी ये टेक्नो कैमन 12 कंपनी वालों ने लॉन्च किया, इसी शेप में लॉन्च किया, लेकिन इसकी यानी कि जो सी शाइन वगैरह। बाकी भाई आपको साथ साथ पता चलूँ कि इस फ़ोन की यानी कि लुक वगैरह भी काफ़ी अच्छी है, ठीक है। आपके यानी कि 12-13 या 14 हज़ार की। भाई साथ ही साथ आपको बताता चलूँ कि इसमें आपको यानी कि काफ़ी अच्छे अच्छे फंक्शन भी दिए गए हैं, ठीक है। डिस्प्ले वगैरह भी काफ़ी यानी कि ओके है। बाकी आप चेक कर सकते हैं, साइड वगैरह भी, कैमरे वगैरह भी काफ़ी यानी कि अच्छे दिए गए हैं। बाकी आपको अगर 12-13-14 हज़ार की बजट में आपको फ़ोन चाहिए तो भाई ये फ़ोन मस्ट है। अभी तो ये कंपनी इसको लॉन्च नहीं कर रही, ठीक है, क्योंकि मैं वैसे भी फिर भी मुझे यानी कि अच्छा लगा तो मैंने सोचा कि चलें इसका रिव्यू दे दें। तो बाकी जिन्होंने रखा हुआ है, ठीक है, वो इसको आजमा के देख चुके हैं कि काफ़ी अच्छा फ़ोन है। बाकी अगर वीडियो आपको पसंद आई तो सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।